चैनल तबरीक्स कुकिंग वर्ल्ड। आज की रेमेडी जो मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ वो है एक कहवा है जो कि ज़ुकाम, नज़ला, खांसी वगैरह में बहुत फ़ायदेमंद है। और जैसे कि आपको पता है आजकल कोविड का दौर है तो वो उसमें भी अगर लोग पिए तो बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। चले आए आप वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले सॉस पैन लेना है एक आपने, उसमें आपने 3 कप पानी डालना है। ये देखें मैं आपके सामने 3 कप डाल रही हूँ। इसके बाद आपने इसको फ्लेम को ऑन कर देना है। इसको अपने मीडियम फ्लेम पे बनाना है। ये मैंने 2 चीज़ें ली हैं, ये बहुत आसान रेमेडी है। ये देखें, ये दालचीनी ये हर एक के घर में होती है और बआसानी मिल जाती है। ये 2 मैंने ये लिए हैं इसके टुकड़े, और ये मैंने लिया है 1 टीस्पून मेथी दाना। ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, बहुत सारी चीज़ों में इसका बहुत फ़ायदा होता है, स्पेशली आपको ये खांसी वगैरह के लिए ना बेहतरीन। देखिए कि अब जैसे ये पानी पक गया है, अब इसमें हमने वो चीज़ें डालनी है जो मैंने आपको पहले बताई थी। सबसे पहले डालना है इसमें दालचीनी, फिर इसमें डाल जाएगा मेथी दाना। अपने इसको ढक देना है और फ्लेम को लो कर देना है। 15 से 20 मिनट तक इसको पकाना है इस तरह ही। उसके बाद आपका कहवा तैयार हो जाए। 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और कहवा हमारा ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। इसका फ्लेम बंद कर देंगे और इसको हम कप में छान लेंगे। ये देखें कहवा रेडी हो गया है। अब आप इसको विदाउट शुगर, अगर डायबिटीज़ है तो विदाउट शुगर लें, और अगर डायबिटीज़ नहीं है तो आप शुगर या शक्कर भी डाल सकते हैं।